नमस्ते दोस्तों, मनी की रसोई में आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत से लोगों को खांसी होती है और जाती नहीं है। चाहे वो कितने भी दवा खाएं, घरेलू उपचार करें, लेकिन खांसी नहीं जाती है। तो आज हम आपके लिए ऐसा उपाय लेकर आए हैं जिससे पुरानी खांसी भी छूट जाएगी। तो चलिए आइए देखते हैं यह उपाय है क्या। इसके लिए आज हम लेकर आए हैं हल्दी का हलवा, जो कि खांसी में बहुत ही कारगर है और इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं। इसके लिए हमने लिया है थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी अदरक जिसे हमने कूच लिया है, और लिया है थोड़ा सा गुड़। हल्दी में थोड़ा सा पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। दूसरी तरफ गैस पर कढ़ाई चढ़ा लेंगे। कढ़ाई गर्म होते ही उसमें थोड़ा सा घी डाल लेंगे। इसमें अब हम अदरक डाल लेंगे। अब इसमें हम डाल लेंगे थोड़ी सी गोलकी, जिसे हमने कूट लिया है। आप इसके जगह गोलकी पाउडर भी यूज कर सकते हैं। थोड़ी देर बाद इसमें हल्दी डाल लें। अब इसे हम थोड़ी देर पका लेंगे। हल्दी जब नीचे चिपकने लगे तो थोड़ा सा पानी डाल लें। इसमें अब गुड़ डाल लेंगे। अब इसे लगभग 5 मिनट तक पका लें। देखिए, इसका कलर अब पूरी तरह से चेंज हो चुका है। इसका मतलब यह पूरी तरह से पक चुका है। इसे अब हम निकाल लेंगे। तो तैयार है दोस्तों हल्दी का हलवा। इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। इसे दिन में 4-5 चम्मच खाएं और सोने के टाइम में एक बार खा लें। 1-2 दिन में ही आपको खांसी में बहुत राहत मिलेगा और आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।